Hello guys, welcome to my channel again and good morning to you all. Oh sorry, it's not really good morning, but it's right now 2:37. So it's good afternoon you all. I'm headed to one of my friend's place. You guys must be knowing Ron MTB. So Ron MTB को मिलने जा रहा हूँ. So उसके इलाके में, so you know, you can see पवई, right? पवई में. तो उसको मेरा नया बाइक देखना था. So I thought of vlogging मेरा नया बाइक. So even you guys will get a tour of my new bike. So finally we have reached. I mean I've reached. So I'm just waiting for Ron MTB. देखते हैं कितना घंटा लगा था आने. Much later. So that's Ron MTB right there. बहुत छोटा दिख रहा है ब्रो तू यहाँ से. So that's my man right here, Mr. Rahul Bishra. What's up? AK Ron MTB. Welcome to my vlog, bro. You're vlogging today. I think you're the second time or first time Oh, in my video. second time. The second time. So You we are remember the first vlogging. We are vlogging after a long time. Yeah. Both of us. You remember the first time when we met? We were at Marine Drive. Oh yeah, I remember. Okay, so I'll put a link in description, or else I'll just try to pop the thing on the top so you can check it out. Right? Step. There. Hello. Woo. So I'm giving a cinematic shot for you guys. Mr. Ron MTV in the house, guys. Good morning, let's go. रिल्स का बादशाह है ये. रिल्स का बादशाह है ये. Woo! Yeah, that's how you do it. Woo! Woo! What up, people? वड़ा पाव है क्या? तो हम लोग बहुत टाइम बाद मिल रहे गाइस, बहुत टाइम बाद मिल रहे. I was just planning like should we make a vlog on a new bike. So I don't want to disclose it now. So where's the spot? It's ahead. So we'll be heading towards the spot. So let's see how the spot looks like. What's that sound? From that break. You rigged the new brakes also. साले 60,000 का ब्रेक्स लिया और तूने खराब भी कर दिया. क्या बोलने का तेरे Part में? of experience. Look at this. Brakeless, bro. Woo. Beautiful place you got, man, to vlog. Yeah. This is my secret spot where I film all my videos, whether it is technical video or a bike review. So today we are here to film a bike review video of Papiz's new bike. Let's Yes. see. नई BMX बिल्ड किया है, पूरी कस्टमाइज BMX है, जो कि उसके पुरानी स्पेयर पार्ट्स जो थी एंड नए स्पेयर पार्ट्स को मिक्स करके उसने पूरा नया बाइक बनाया है. ये नहीं, ये तो मेरी है. न्यू बाइक आएगी, मैं आपको उसका रिव्यू वीडियो दिखा रहा हूँ. ये नहीं, न्यू बाइक आएगी, मैं उसका रिव्यू दिखा रहा हूँ आप लोगों को. तो नेक्स्ट, सो देयर इज द बाइक. So the specification and all will be set by Ron MTB on his channel. The Yeah. link is in bio of Papiz's. yeah. Link is in description. You're sharing me the video right now. He's doing really great. I mean, I'll do that. he's perfect. मैं ज़्यादा बोल नहीं पाऊँगा ब्रो, मेरे से नहीं होगा. But you're doing it. Thank you.
in the way it should be. It's like the perks of being friends of Papiers and the crew. Yo, shout out to him. Shout out to Sharp Tune. Sharp Tunes as well. Yes. मेहनत लगती है भाई, सही में मेहनत लगती है ब्लॉगिंग कर रहे. इट्स वेरी टफ. आई मीन इट्स क्रेजी. बहुत मेहनत लगती है, इजी नहीं है. ब्लॉग करो, एडिट करो, एडिट के लिए टाइम, वो सब फ्रेमिंग वेमिंग पूरा इट्स आउट ऑफ माय हेड मैन, लिटरली. You have to be much. Hi guys, I hope you all are doing absolutely great and welcome back once again. आज मैं आप लोगों के लिए कुछ नया लाया हूँ, कुछ काफ़ी क्रिएटिव लेके आया हूँ. मेरे फ्रेंड पैपियस डिसूजा ने अपने लिए एक नई BMX बिल्ड किया है, जो कि उसके पुरानी स्पेयर पार्ट्स जो थी एंड नए स्पेयर पार्ट्स को मिक्स करके उसने पूरा नया बाइक बनाया है. सो हियर इज़ द बाइक. So yeah, here is the bike. This is the new BMX street bike of Papiers D'Souza, my friend. So आज हम इसके बारे में बात करेंगे, इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करेंगे, ये बाइक उसने कहाँ से लाया, कैसे बिल्ड किया, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे. और आप लोगों को भी अगर ऐसी बाइक अपने लिए बनानी है या कंप्लीट बाइक लेनी है तो सारी डिटेल्स इस वीडियो में है. So do not skip and watch the video till the end. So we will start with the main thing first, which is the frame of this bike and the fork of this bike. This bike, इसका जो फ्रेम है ये है कल्ट क्रू डकोटा रॉश सिग्नेचर्स 20.5 लेंथ का फ्रेम है. ये डकोटा रॉश वर्ल्ड वाइड काफ़ी फेमस और काफ़ी बहुत बड़े एथलीट हैं. सो व्हेन आई से सिग्नेचर्स, कोई भी चीज़ सिग्नेचर तब बनती है जब वो चीज़ डिज़ाइंड एंड डेवलप्ड बाय द एथलीट फॉर द एथलीट्स. सो ये डकोटा रॉश ने डिज़ाइन किया, डेवलप किया है, अपने लिए टेस्टेड है उनसे, तब जाके ये पूरे वर्ल्ड वाइड में आज है. सो ये उनकी सिग्नेचर फ्रेम है विद दिस सॉल्ट प्लस फोक इन दिस विच इज़ फॉर 20 इंचेस व्हील साइज. फ्रेम काफ़ी लाइट है वेट में, जिससे आप बाइसेप्स के लिए भी आप वर्कआउट कर सकते हो. और ये इतनी स्ट्रॉन्ग है कि कितने बड़े बड़े ड्रॉप्स भी लो, इसमें कोई क्रैक नहीं आता है, कोई डैमेज नहीं आता है. इसलिए ये सारी पार्ट्स इतनी एक्सपेंसिव आती है क्योंकि हमें इसे इंपोर्ट करना पड़ता है, क्योंकि इनकी मटेरियल काफ़ी एक्सपेंसिव होती है और काफ़ी हाई क्वालिटी का मटेरियल होता है. सो लेट्स टॉक अबाउट द क्रैंकसेट ऑफ दिस बाइसिकल. ये है ओडिसी थंडरबोल्ट क्रैंकसेट विथ 175 mm ऑफ लेंथ विथ ओडिसी मैग्नीशियम पेडल्स. तो ये जो पेडल्स आप देख रहे हो इस साइकिल पे, ये है मैग्नीशियम के, और इसमें आप ये स्पाइक्स जो देख रहे हो ये आपके शूज़ पे काफ़ी अच्छे ग्रिप्स पकड़ने के लिए है. एंड इसमें जो स्प्रॉकेट आप देख रहे हो ये है 28 इंचेस का अलॉय स्प्रॉकेट, जो कि बाइक को काफ़ी लाइट बनाती है एंड स्ट्रॉन्ग बनाती है आपकी ड्राइव ट्रेन को. इसमें अगर आप जो ये चेन देख रहे हो ये है KMC Z सीरीज़ की चेन, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है. जो आप चेन मेरी साइकिल में देखते हो वो भी यही सीरीज़ की है. तो ये चेन्स को इतना स्ट्रॉन्ग होना पड़ता है कि जब कोई बड़े बड़े हम ड्रॉप्स लेते हैं तो ये टूटे नहीं, कोई क्रैक्स ना आए. क्योंकि जब एक एथलीट रन कर रहा है उसकी बाइक को अगर चेन टूट गया उस बीच में तो काफ़ी प्रॉब्लम्स आ सकते हैं. गाइस बिलीव मी, मेरे साथ हुआ है, मेरा चेन टूटा था एक बार, बहुत गंदा स्लैम हुआ था. उस टाइम में मैं ब्लॉग नहीं करता था, ये बहुत पुरानी बात है, बट मेरे को खुद एक्सपीरियंस है. तो हमेशा चेन स्ट्रॉन्ग होना चाहिए आपकी बाइक में. एंड अगर आप देख रहे हो ये बाइक की जो ड्राइव ट्रेन है वो थोड़ी सी डिफरेंट है. ये लेफ़्ट साइड में, मोस्टली हम ड्राइव ट्रेन देखते हैं राइट साइड में स्प्रॉकेट होता है, राइट साइड में चेन होता है, बट इसकी लेफ़्ट है, ये लेफ़्ट हैंड ड्राइव है. तो इसका जो हब है वो लेफ़्ट हैंड ड्राइव का है, तो इसलिए ये काफ़ी अलग है, काफ़ी साइकिलों से, नॉर्मल साइकिलों से अलग लगती है. सो टॉकिंग अबाउट द रियल व्हील, दिस इज़ ओडिसी हैज़र्ड व्हील सेट विथ ईस्टर्न हब इन दैट विच इज़ अ कोस्टर हब. इसमें आपको मिल रहा है KHE बाइक्स के ग्रीन कलर के टायर्स, जो कि 20x2.40 के टायर्स हैं. काफ़ी वाइड अगर आप देख रहे हो तो लाइक नॉर्मल साइकिल्स के हम जब टायर्स देखते हैं तो काफ़ी थिन रहते हैं, बट अगर इसमें आप टायर देख रहे हो तो काफ़ी वाइड है. क्यों? BMX और ट्रायल्स बाइक की टायर्स इतने वाइड इसलिए होते हैं क्योंकि आपको सरफेस ज़्यादा फ्रिक्शन चाहिए होता है, ज़्यादा आपको कवर करना है एरिया, ताकि आप जब जंप्स कर रहे हो या ड्रॉप ले रहे हो तो आप स्लिप करके गिरे नहीं, ये डायरेक्ट उस जगह को पकड़ ले, पैच कर ले एंड देन वो स्मूथली निकल जाए. और जो BMX फ्लैट लैंड में आप टायर्स देखते हो पतले, क्योंकि उन्हें क्विक स्पिन करना रहता है, इसलिए पतले टायर्स होते हैं ताकि वो स्पेस फटाफट ख़त्म करे. सो इसका जो सैडल आप देख रहे हो ये सैडल काफ़ी छोटा है, काफ़ी नीचे रहता है. हाँ, रीज़न है उसका नीचे इसलिए रखा जाता है BMX के सैडल्स हमेशा, क्योंकि हम जब बनी हॉप करते हैं
तब ये सैडल्स हमारे बट को ना लगे, हमें कोई डैमेज ना हो, ये हार्मलेस हो, इसलिए इसे नीचे रखा जाता है। और ये सीट को आप देख रहे हो, ये है ईस्टर्न की सीट, काफ़ी स्मॉल है। एंड गाइज ये सीट है ना ग्राम्स में वेट है इसकी, बहुत लाइट है, इसलिए ना हमारी बाइक्स इतनी लाइट होती है और इतनी स्ट्रॉन्ग होती है क्योंकि उसके पार्ट्स इतने लाइट लाए जाते हैं। ये ग्राम्स में इसकी वेट है। सो गाइज अगर आप ये सीट देख रहे हो, काफ़ी टोन्ड है काफ़ी जगह से। सो पैपियस जो है वो काफ़ी तोड़फोड़ राइडर है, काफ़ी गिरता है, तो इसकी बाइक मतलब काफ़ी स्पिन्स खाती है गिरने के बाद में, तो उसकी वजह से जो इफ़ेक्ट पड़ता है इसकी सीट पे, उस वजह से ये टोन्ड है इसकी सीट और काफ़ी फटी हुई है। बट मैंने ये सीट आज से 7-8 साल पहले उसकी BMX पे देखा था, जब उसकी पहली बाइक थी, और आज भी वो यही सीट यूज़ कर रहा है। लेकिन आप इससे बिल्ड क्वालिटी समझ सकते हो कि इसकी क्वालिटी कितनी हाई है, जिसकी वजह से ये टूटी नहीं, सिर्फ इसके स्पंज फटे हैं। तो टॉकिंग अबाउट द हैंडल बार वेरिएशन, दिस इज़ द ओडिसी टॉम ड्यूगन सिग्नेचर हैंडल बार 8.5 लेंथ। टॉम ड्यूगन काफ़ी हार्डकोर एथलीट है, मोस्टली पार्क्स चलाता है। इंडिया में भी आए थे वो लोग, और यहाँ पे जब आए थे लोग पागल हो गए थे उन लोग को देख करके, टॉम ड्यूगन एंड द क्रू। तो ये उनकी सिग्नेचर बार है, काफ़ी लाइट है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ये बार भी पैपियस ऑलमोस्ट 7-8 साल से चला रहा है विद 0 क्रैक्स एंड 0 डेंट ऑन इट। एंड जैसे बाइक्स गिरती है हमारी काफ़ी, तो यहाँ पे एज पे बार एंड जो होता है वो भी ख़राब नहीं हुआ है, इसकी इतनी हाई क्वालिटी बिल्ड है। टॉकिंग अबाउट स्टेम, जिस पे ये पूरी बार टिकी हुई है, ये है एनिमल बाइक्स की। ये स्टेम भी मैंने पैपियस की बाइक पे 7-8 साल पहले देखी थी, जब उसकी पहली बाइक थी। ये तब से लेके अभी भी वही स्टेम चल रहा है विद 0 कंप्लेंट्स एंड 0 प्रॉब्लम्स ऑन दिस बाइक। तो स्पेशली अगर हम देखते हैं जो ये पोर्शन होता है जहाँ पे बार अटैच होता है एंड स्टेम का बोल्ट टाइट होता है, वहाँ पे एक थ्रेड होता है, वो थ्रेड स्लिप हो जाता है। तो हम लोग BMX से जब जंप्स करते हैं, ड्रॉप करते हैं, तो हमारे बार कभी आगे हो जाते, कभी पीछे हो जाते, बोल्ट लूज़ होने की वजह से। बट इस टाइम में आज तक ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आया। हमारा जो पैपियस है काफ़ी कलरफुल बंदा है, उसे कलरफुल चीज़ें काफ़ी पसंद है, तो उसकी बाइक भी आप देख रहे हो काफ़ी कलरफुल और अच्छी दिख रही है बाइक। तो ये जो फ्रंट व्हील है उसका ये है ईस्टर्न बाइक्स की तरफ से, ईस्टर्न रिपो करके पूरा व्हील सेट है विद किंग्स टायर ऑन इट। सेम टायर साइज इज सेम, टायर विड्थ इज सेम, बट दिस इज इन द पर्पल कलर एंड द बैक साइड इज इन ग्रीन कलर। काफ़ी अच्छी है, कलरफुल बाइक्स काफ़ी मुझे अच्छी लगती है, पैपियस को भी अच्छी लगती है। तो व्हील सेट भी वही है। एंड अगर अभी आप देख रहे हो इसके टायर्स के जो कलर से काफ़ी डिफरेंट है, इसलिए गाइस क्योंकि इंडिया में ना पार्ट्स नहीं मिलते हैं, तो सारी पार्ट्स हमें लाना पड़ता है और काफ़ी डिफ़िकल्टीज होती है पार्ट्स लाने के लिए। जैसे अभी मेरी बाइक में भी जो भी पार्ट्स है काफ़ी डिफ़िकल्टीज होती है मुझे लाने के लिए, वैसे ही ये सारी पार्ट्स तो यहाँ मिलती ही नहीं है। जैसे अभी मैं राइड करता हूँ मेरी स्ट्रीट राइड बाइक, तो मुझे ईजी है क्योंकि मुझे पता है मैं मंगा लूँगा और किसी के पास है ही नहीं। काफ़ी डिफ़िकल्टी से मिलती है पार्ट्स, तो इससे जो मिलती है वैसे ही हमें काम चलाना पड़ता है। एंड नो मैटर व्हाट, BMX में कोई भी पार्ट्स, कोई भी कलर के पार्ट्स काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो इसकी बाइक भी काफ़ी अच्छी और फंकी लग रही है, बहुत अच्छी बात है। ये ग्रिप्स जो आप देख रहे हो इसके हैंडल बार पे, ये है वैंस की तरफ से, वैंस कल्ट क्रू ग्रिप्स, जो कि काफ़ी अच्छी है, वाइड है। ये ग्रिप मैं यूज़ करता था पहले मेरी ट्रायल्स बाइक पे, फिर मैंने इंस्पायर्ड की डाल दी, तो ये मेरे पास ऐसी पड़ी थी, तो मैंने पैपियस को गिफ्ट कर दिया। पैपियस अभी अच्छे से रन करता है इसको। आप जो पेग्स देख रहे हो इसकी साइकिल में, ये राइट साइड में है क्योंकि पैपियस राइट फुटर है, तो सारे ग्राइंडिंग वगैरह वो राइट साइड से करता है। तो अगर आप लोगों को भी ऐसी कुछ बाइक चाहिए, जैसे BMX हो या स्ट्रीट ट्रायल्स हो या फ्लैटलैंड BMX हो, अगर आप लोगों को भी इंटरेस्ट है और करना है और आप लोगों को भी चाहिए और आप स्ट्रगल कर रहे हो कहाँ से ले, तो उसका सोल्यूशन मेरे पास है। आप शार्पट्यून को कांटेक्ट कर सकते हो। शार्पट्यून का सारा डिटेल्स, कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल एड्रेस, इंस्टाग्राम, सारी लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप जाइए उनको कांटेक्ट करिए। आपके बजट फ्रेंडली BMX जो भी हैं सब उनके बारे में आपको डिटेल्स मिल जाएगा। आप डायरेक्टली कॉल करके भी पूछ सकते हो और आप आपके लिए एक BMX ले सकते हो, जो कि काफ़ी ईजी होगा और आप भी स्पोर्ट को और आगे लेके जा सकते हो। सो आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो हिट द लाइक बटन, नहीं पसंद आया है तो हिट द डिसलाइक बटन, दोनों ही ऑप्शन आपको मिलते हैं। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड अगर आप नए हो इस चैनल पे तो सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर सकते हो ताकि ऐसे अपडेट्स आपको हमेशा आए। एंड आज के लिए बस इतने रखते हैं गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के ध्यान रखो, राइड सेफली, राइड हार्ड, बाय।